ये दर्द है ना, दोस्तों ये गैस बनती है ना पेट में, उस वजह से दर्द आ रहा है, ये पेट ब्लोटिंग के होती है, गैस भरा भरा पेट उसी वजह से लगता है और आपको एसिडिटी का इलाज ये देखिए। ना, ये टाइटनेस उसी वजह से। डॉक्टर साहब का वीडियो। नाभि सरकी हुई है आपकी ना ऊपर की तरफ, और दोस्तों इस डॉक्टर वजह से साहब दिक्कत के होती है, लिए इसको एक फिक्स कमेंट करेंगे हम जरूर लोग। कीजिएगा। सांस लो, छोड़ो, सांस लोगी ये पंजे ऊपर और सांस छोड़ोगी तो वीडियो नीचे। के लिए सांस लो, और छोड़ो, कमेंट जरूर कीजिए। लो, छोड़ो, और दोस्तों घर पर ऐसे लो, देख के केवल प्रैक्टिस छोड़ो, मत कीजिएगा, क्योंकि लो, छोड़ो, वेरी गुड। सक्सेस मिलेगा नहीं अब मिलेगा दोनों कोई घुटने गारंटी मोड़ नहीं। लो, मोड़ लो, मोड़ो।